गुरु जी का प्यारा संदेश अपनी प्यारी सी संगत के लिए। पुत्र, पेट में बहुत गुड़गुड़ की आवाजें आती, पेट टाइट होता है, कुछ खाने का मन नहीं करता, पेट ऐसे लगता है भरा भरा सा है, जो कि कुछ भी नहीं खाया होता। ऐसा क्यों हो रहा है पुत्र, मालूम है आपको? क्योंकि पुत्र तेरे अंदर डर समा गया है, कभी बच्चों को लेकर, कभी बच्चों की पढ़ाई को लेकर, कभी उनकी हेल्थ को लेकर, कभी हस्बैंड, कभी घर परिवार, कभी अपने मायके की टेंशन लेकर। ये सारी टेंशन तूने अकेले ही ले रखी है। जब प्यो माना है तो टेंशन क्यों रखती है तू पुत्र? मैं तेरे साथ, तेरे पास हर पल हूँ, तेरे हर चीज में तेरे अंग संग चलता हूँ, फिर भी तू डरती है। डरने की कोई लोड़ नहीं है पुत्र, बस तू मंत्र जाप किया कर। जब भी तुझे डर लगे, किसी चीज को सोचने की कोई जरूरत नहीं है। मैं तेरे साथ, तेरे पास हर पल हूँ, बस तू जितना हो सके उतना मंत्र जाप किया कर। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी के चरणों में अनंतम अनंतम शुक्राना गुरु महाराज जी। जय गुरु जी संगत जी।